जय जिनेंद्र। अभी सर्दी के मौसम में हम सब लोगों के सर्दी, जुकाम, खांसी या गले की खराश बनी ही रहती है। जब तेज खांसी आती है तब हम मुंह में कुछ न कुछ रखते हैं जिससे कि खांसी से राहत मिले। सर्दी की इन समस्याओं से राहत पाने के लिए आज मैं देसी नुस्खा लेकर आई हूँ। वह है अदरक और गुड़ से बनी हुई कैंडी। इस कैंडी को बनाने के लिए मैंने 50 ग्राम अदरक ली है। अदरक को अच्छी तरह से धोकर साफ करके मीडियम गैस पर इसको भूनेंगे। दो मिनट में अदरक अच्छी तरह से रोस्ट हो गई है। अदरक के रोस्ट होने के बाद में अब हम इसको गैस से हटाकर इसके छिलके हटा लेते हैं। अदरक को छीलने के बाद में अदरक को एक बार साफ कपड़े से अच्छी तरह से पोंछ लेंगे और फिर इसको छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। अदरक को छोटे टुकड़ों में कट करने के बाद में अब इन टुकड़ों को मिक्सी के चटनी वाले जार में डालकर साथ में 2 चम्मच पानी डालकर स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। अदरक का पेस्ट बनाने के बाद में अब मैं इस पेस्ट को कढ़ाई में डाल रही हूँ। कढ़ाई में अदरक के पेस्ट के साथ ही मैंने इसमें 1 चम्मच घी डाला है। गैस को ऑन करके लो फ्लेम पर अब इस पूरी अदरक को फ्राई करेंगे। अभी अदरक का ये पेस्ट थोड़ा गीला लग रहा है, पर 1 मिनट में ये गाढ़ा हो जाएगा। जब अदरक का पेस्ट गाढ़ा हो जाए यानी कि ये कढ़ाई छोड़ने लग जाए तब हम इसमें 100 ग्राम गुड़ को छोटे टुकड़ों में काट कर डालेंगे। गैस की फ्लेम को लो ही रखना है और धीमी गैस पर ही अदरक और गुड़ को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। जब गुड़ अदरक में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तब हम इसमें 1/4 चम्मच काला नमक, 1/8 चम्मच काली मिर्च और 1/8 चम्मच हल्दी डालेंगे। इन सबको भी गुड़ और अदरक के साथ में अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। गुड़ और अदरक के इस पेस्ट को लगातार चलाते रहेंगे जब तक कि गुड़ की चाशनी जमने की स्थिति में ना आ जाए। गुड़ की चाशनी काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है तो अब हम इसको चेक करते हैं। एक कटोरी में पानी लेकर गुड़ की इस चाशनी को थोड़ा सा डालेंगे। अभी ये चाशनी हाथ पे रखने पर देखने से फैल रही है, इसका मतलब है कि अभी गुड़ की ये चाशनी तैयार नहीं हुई है। थोड़ी देर और इसको गैस पर ही रहने देंगे और लगातार हिलाते रहेंगे। गुड़ और अदरक के इस पेस्ट को लगातार हिलाते हुए 3 मिनट हो चुके हैं। ये पेस्ट काफ़ी गाढ़ा हो चुका है और कढ़ाई भी छोड़ने लग गया है। अब एक बार फिर से इसको चेक कर लेते हैं कि ये जमने की स्थिति में है या नहीं। ये अब आराम से टूट रहा है तो अब हम इसकी कैंडी बना सकते हैं। गैस को बंद कर देंगे और मैं एक बार फिर से दिखा देती हूँ कि ये कैसे टूट रहे हैं। अब मैंने इसकी कैंडी बनाने के लिए पॉलीथीन की शीट ली है और उस पर इस पेस्ट को डालकर थोड़ी देर ठंडा करने के लिए रख रही हूँ। पेस्ट के ठंडा होने पर अब हाथों से हम इसको गोली का शेप देके या चपटा करके कैंडी बना लेते हैं। अदरक के साथ बनी हुई गुड़ की ये चाशनी अभी बहुत गर्म है, इसलिए इसकी सावधानी से हम कैंडी बनाएंगे। अदरक और गुड़ की कैंडी का ये वीडियो पसंद आने पर इसको लाइक भी ज़रूर करें और जायका बीकानेर का चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल के नए और पुराने सभी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें।
कैंडी बनाते बनाते अगर कढ़ाई में ये पेस्ट ठंडा हो जाता है तो हम इसको फिर से थोड़ा सा गर्म करके कैंडी बना लेंगे। जब भी तेज़ खांसी आ रही हो या गले में खराश हो तब सिर्फ एक कैंडी खाने से ही हमें बहुत राहत मिलेगी। अदरक की ये कैंडी बच्चों और बड़ों सभी को दे सकते हैं और ये किसी को कोई नुकसान भी नहीं पहुंचाती है। और इसमें काली मिर्च और काला नमक डाला है तो ये बहुत ही टेस्टी लगती है। अदरक की इन गोलियों को हम साल भर तक स्टोर करके रख सकते हैं।